हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप लोग को लक्ष्मी पिग फार्मिंग में। और आज दोस्तों अपने छोटे पिगलेट को आज आयरन का सुई लगाना है। देखिए किस तरह सुई लगाया जाता है और किस तरह लगाएंगे आप लोग पूरा प्रैक्टिकली और लाइव देखिए। और अभी अपने सीरीज को थोड़ा सा साफ़ कर लेते हैं ताकि गंदगी अगर अंदर में घुसा हो तो वो चीज़ क्लियर हो जाना चाहिए। एकदम हमेशा स्वस्थ साफ़ सुथरा। ये मेरा आयरन का सुई है, फेरिटास का जो आता है 10 ml का आता है। इसमें आपका जितना बच्चा उसके अनुसार आप अपने सीरीज में निकाल लें। और उसको बढ़िया से एयर भी निकालना पड़ता है। इंजेक्शन से अगर एयर नहीं निकालिएगा तो भी ठीक नहीं रहता। इसलिए जब भी आप अपने जानवर को पिगलेट को सुई लगाएं, एक बार दवा को बढ़िया से एयर निकाल लें। और देखिए अभी हम अपने सीरीज में डाल रहे हैं और दिखाएंगे कि आप लोग को किस तरह एयर निकाला जाता है सुई का। देखिए अभी एयर निकाल रहे हैं। एयर को हमेशा निकाल के ही सुई देना चाहिए ताकि देने में दिक्कत ना हो। ये अब देखिए चलते हैं, आप लोग को दिखाते हैं लाइव किस तरह अपने जानवर को देखते। ये मेरी मैडम है जो बच्चे को पकड़ रही है, लेकिन एक्सपीरियंस नहीं है लेकिन सीख रही है। देखिए एक बच्चा पकड़ा गया। अब देखिए इसको लगाते हैं। मात्र 1 ही ml देना है, ज़्यादा नहीं देना है। ये 15 दिन के बाद लग रहा है। जो जन्म के 3 दिन के बाद लगता है, उसके बाद उसी को कंटिन्यू को गिनती करके 15 दिन के बाद देना पड़ता है। आप देख रहे हैं किस तरह सिरिंज को घुसा रहे हैं और दे रहे हैं। एक मेरा पिगलेट का कंप्लीट हो गया, अब ये दूसरे का पारी है। और जब भी अपने फार्म में लगाएं, कोशिश करें कि पूरा नीडल को नहीं घुसाना है जानवर के अंदर में, क्या कि छोटा बच्चा होता है, पूरा मांस नहीं भरा होता है। इसलिए हमेशा कोशिश करें कि नीडल का जो ढक्कन होता है उसको काट दे थोड़ा सा आगे, और जितना ही आपको ज़रूरत है घुसाने का उतना ही तक काट ले और इंजेक्शन लगाए ताकि जानवर को हड्डी में टच ना हो। काहे कि हड्डी में टच होने के बाद थोड़ा सा जानवर निंगड़ाने लगता है। इसीलिए कोशिश करें कि नीडल को पूरा नहीं घुसाएं और सीधा भी नीडल को नहीं डालना है, तिरछा ही देना है, वो भी मांस में देना है। देखिए काफ़ी थोड़ा सा छटपटा रहा है, इसीलिए शांत हो जाए जानवर उसके बाद ही नीडल को घुसाए। अगर छटपटाते रहेगा और डाल दीजिएगा, नीडल टूटने का डर होता है। इसीलिए कोशिश करें कि जब जानवर आप पकड़े हुए हैं पूरी तरह शांत हो जाता है उसके बाद ही आप लगाएं। देखोगे किस तरह छटपटाता है जानवर। ये मेरा जो मैडम है ये दागी मार रही है ताकि पता चले किसको दिए हैं किसको नहीं दिए हैं। और सारा फार्म मैडम ही संभालती है, खाली